इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने iQOO Z9 लाइट एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में अगर आपके मोबाइल से कॉल करते समय आवाज़ नहीं जा रही है, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फ़ोन से कॉल करते समय अगर आवाज़ नहीं जा रही है ना, तो इसके सॉल्यूशन के लिए सबसे पहले मोबाइल फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करना है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपके फ़ोन में फाइल का ऐप है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। इसमें आपको नीचे ना ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर आपको सिस्टम ऐप लिखा है ना, इसे टैप करना है। इस पेज में आप नीचे आएँगे तो आपको ये ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे स्टोरेज एंड कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। अब यहाँ पे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका कैच के सामने डेटा ज़ीरो हो जाता है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है, आपके मोबाइल फ़ोन में छोटा-सा माइक होता है, माइक को आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, माइक में थोड़ी बहुत धूल-मट्टी जमा हो जाती है, जिसके कारण कॉल करते समय आवाज़ नहीं जाती है। ध्यान रखिएगा, माइक को हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू करना है, फिर इसके बाद मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिस्टम अपडेट आपको लिखना है। नीचे सिस्टम अपडेट का ये ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। अब देखिए इस पेज पे आपको कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड, इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे टैप करके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट करना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम ये करना है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज आप ओपन करिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। नीचे आपको ये ऑप्शन मिल जाता है इरेज़ ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट, इसे टैप करना है, ठीक है। इसके अगले पेज में आपको ये इरेज़ ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन दोबारा टैप करेंगे, तो इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फ़ोन का जो डेटा है उसका बैकअप ले लीजिए अपने फ़ोन में, और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये 2 काम पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है? तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।